बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन होती है, ड्राई कफ को ठीक करने की बहुत ही ज़्यादा कारगर दवा होती है। दोस्तों जो ब्राइनिया का इंडिकेशन होता है, जो कफ होती है बिल्कुल सूखी होती है और बहुत ही ज़्यादा ड्राई होती है और पेशेंट को खांसते खांसते सीने में दर्द होने लग जाता है। और दोस्तों पेशेंट को खांसी इतनी ज़्यादा आती है कि पेशेंट खांसते खांसते वॉमिटिंग भी कर देता है, उसको उल्टी हो जाती है। और दोस्तों पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, गला बहुत ज़्यादा सूखता है। तो दोस्तों अगर आपको ड्राई कफ की परेशानी है, साथ ही आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगती है और दोस्तों आपके सीने में दर्द होने लग जाता है, खांसते खांसते अगर आपको उल्टी हो जाती है, तो दोस्तों आप ब्राइनिया ले सकते हैं। दोस्तों ब्राइनिया 30 पोटेंसी में आपको लेना है। दोस्तों ब्राइनिया 30 की 2-2 बूंद को आप दिन में 3 से 4 बार आप 10 से 15 दिन के लिए लीजिए। डेफिनेटली आपको अपने ड्राई कफ में बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा।